ये बिल्डिंग देखें आप कितनी बड़ी कड़ाई और इसमें कबाब लग रहे हैं और कितने बड़े कबाब लग रहे हैं और जो इनका कलर आ रहा है आ रहा तो है तो सबसे पहले हम आएंगे अठारह सो तिरपन से लेके उन्नीस सौ सैतालीस तक की हिस्ट्री देखेंगे आप असला वरह वरक जो हमारा जो वन के सेलिब्रेशन था कलर वाली वीडियो पे आज मेंदम साहब मरी आए जगम साहब जी तो आज हमारा जो मैंने आपको कहा था ना वन के का के सेलिब्रेशन आज। जी तो बिल्कुल इनशालाइटम और, और, तो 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 है, है। और इसके साथ साथ आज यहाँ पे देखें तो फर्स्ट ये नहीं कि ये ऐसा दिन है धूप वाला तीन चार दिन से मैं सबसे बारिश हो गेमा गेमी है

हमें पहले लगता है कुछ खाना पीना चाहिए तो आपकी मर्जी है खाने के लिए तो फिर काफी नीचे जाना पड़ेगा। क्यों? तख्त भाई अच्छा, तख्त के के कबाब, यही है और कुछ भी नहीं है नज़ारे तो नीचे है सारे तो अब हम नज़ारा करने जाएंगे जी लेकिन यहाँ पर जो भी और धूप में भी सर्दी लग रही है और आज हमें हमारे एक दोस्त ने धोखा दे दिया जीशान साहब ने अच्छा उनको उन्होंने रात को आ, कमिट किया था कि हम 10 बजे पहुंच जाएंगे जी बिल्कुल को और, और साढ़े दस बजे वो साफ सोए हुए थे पर तो जो आसमान का व्यू है ना ऊपर बादलों के साथ वो जगम साहब को माल है ये देखे ऊपर आपको आसमान का भी है बादल भी है ये देखे और यहाँ पर तो ये कौन सी जगह है ये जीपीओ चौक है सर जीपीओ चौक है द स्टार्ट ऑफ माल रोड माल रोड का तो स्टार्ट और ये देख राइट साइड में बाजार है और रश मामूल से फिर भी कम है आज हाँ रश कम है काफी लेबर डे है ना लेबर डे मजदूर सारे सोए होंगे और दूसरी जो मेन वजह है ना वो ये है कि आज जो रश न होने की आज एक तो वीकेंड नहीं था दूसरा तीन चार दिन से शरीफ बारिशें थी और जो नादर्न एरियाज थे वहाँ लैंड स्लाइडिंग पहाड़ी इलाके पता है लैंड स्लाइडिंग सर रोड बंद है आपको नहीं पता नहीं मुझे नहीं मालूम बंद है लोहर गली तो मुद मकम्बल बंद है और जो नीलम वैली की रोड है मेन वो वो भी बंद है ठीक क्वालिज से आगे इसके साथ साथ अगर हम आगे की बात करें जो नीलम से आगे केल खेलता हूँ वो भी रास्ते में बंद अच्छा, तो है अच्छा और गेमा गेमी बढ़ चुकी है और जो वन के सेलिब्रेशन है उसका अपना ही मजा आ रहा है और ये कह रहे हैं क्लाक चौक है जी और लिखा हुआ है टूरिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर यहाँ से आपको किसी किस्म के मसाइल हो तो आप यहाँ से रबा कर सकते हैं फैसलीटेट हो सकते हैं सुलत हासिल कर सकते हैं और इधर उधर देखें आप लोग फोटोग्राफी भी कर रहे हैं तो देखें कैमरे हाथ में उठाए हुए हैं और मुझे आज फैमिली काम नज़र आ रही है हाँ वीकेंड प्रॉब्लम है तो देखें आप वेदर भी है ना क्योंकि इस्लामाबाद का वेदर ऑलरेडी मरी जैसा है आज हाँ ये बात तो लोग है। जो है वो उस वेदर को ज्यादा कर रहे हैं जब आपको मरीज जैसा वेदर घर में मिल जाए तो फिर मरीज तो नहीं आया जाता ना ये देखें तो मैं इधर से बड़ी अंदर नीचे उतराई की तरफ मार्केट आती है और जगम साहब के वहाँ पे हमने कबाब खाने तो यहाँ पे देखें काफ़ी शॉप हैं ये देखें आप इस मार्केट में पूरी मार्केट का व्यू कराएं ये देखें ये बिल्कुल रोड की बेसमेंट में समझ आती है उसके नीचे ये सारा फ्रूट है सारा फास्ट फ्रूट यहाँ देखें आप ड्राई फ्रूट है।, है और तो जगम साहब इस मार्केट के बारे में बताएं मैं तो मरी में कई बार आया हूँ लेकिन मैं इधर नहीं आया ये कौन सी मार्केट है सर ये मरी की आ, लोकल मार्केट है हाँ। इसको माल रोड की मार्केट कहते हैं जी बिल्कुल और मैं इसके साथ जो अवेयरनेस है वो है कोई नाइनटीन की उन्नीस से आप नाइन्टी फाइव से वाकफ है जी हाँ वही ये था कि हम उस वक्त इधर चकवाल गवर्नमेंट हाई स्कूल खानपुर में हम स्टूडेंट थे मैं स्काउटिंग कोर्स पर आया था यहाँ पर अच्छा घोड़ा गली में हमारा एक दिन का ट्रिप था माल रोड का अच्छा तो उस दिन जो हमारे साथ टीचर थे वो रिटायर्ड एस एस जी कमांडो थे क्या बात है तो उन्होंने ये सारी इंफॉर्मेशन दी थी और वो नाइनटीन नाइनटी फाइव और अब टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तो ये तो ये से साल बाद आता है। नहीं मैं साल में तीन चार दफा जब से इस्लामाबाद शिफ्ट तीन चार दफा अदरवाइज में जब भी कराची से आता था अच्छा तो इधर लाजमी आता था उसकी तो रीजन ये है कि एक नशा सा था आ, उसका तख्त भाई के कबाबों का इतने पुराने हैं इतने पुराने उस वक्त से क्या तो तख्त भाई के कबाब हम कहते हैं कि मरी आओ और तख्त भाई के कबाब ना खाओ ऐसा मुमकिन नहीं है। यहाँ से उतरना है हाँ, बस ये थोड़ा सा। तो से देखें, मजीद और एक और जैसे हो चुकी है, तो हम यहाँ के कबाब देखें, भाई के खाने तो ये देखें। तो याँ याँ है यहाँ भी यहाँ कबाब बनते हैं और हम यहाँ नीचे जाके यहाँ पे हमने कबाब खाने हैं लेकिन सब आपको उनतीस साल का तजर्बा कबाब खाने गए हैं जी उनतीस साल हो गए मुझे कबाब खाते हुए क्या तो भाई ये भाई के कबाब हैं और जैगम साहब ने कहा था कि मैं 1995 में यहाँ कबाब खाए थे तो आज हम बरकम से स्पेशल आए हैं जो सेलिब्रेशन है कबाब खा कर करेंगे तो ये देखें आप कितनी बड़ी कढ़ाई और इसमें कबाब लग रहे हैं और कितने बड़े कबाब लग रहे हैं और जो इनका कलर आ रहा है उनका ये कहना है की ये जो कबाब है ये पिछले पचास साल से लगा रहे हैं तो मेरे साथ अस्सलाम वालेकुम कैसे सुनने में ये आया है कि ये काफी पुरानी यहाँ की शॉप है तकरीबन कितना रसा हुआ है इन कबाब इस दुकान को ये उन्नीस पचास तो से आप से सर। चारी तारी तारी चारी और हमारे से ही दुकान है मतलब आप बच्चे होंगे होंगे या थोड़ी बड़े होंगे जब के सर हम तकरीबन तकरीबन और ये जो है ना हमारा बेटा खुद जो है ना इसका खानदानी काम है तो आप दादा पर्दादा ये काम करता था अच्छा और ये हमारा फील्ड है जी खानदानी और तो जी काफी खूबसूरत कबाब लग रहे हैं हमने अपने लिए भी कबाब लगाए हैं और बूकौल इनके कि ये नाइन तकरीबन पचास साल से ये शॉप चाह रही है, भागी सर, भागी स्थारा। भागी स्थारा है सर। तो मतलब कि इनकी चीजें और टेस्ट काफी यूनिक होगा ये देखे आप लगातार ये ये कबाब लग रहे हैं दो बंदे रोटियाँ नान लगा रहे हैं और जो बैठने की जगह वो सामने और इनके कहना है की इनके जो वालद साहब से ये पीछे से ये काम कर रहे हैं

मेरे अक्सर अच्छा कराची से दोस्त हम भी लेकर आते हैं। हैं। क्या बात है? क्या बात है। हम भाई के के कबाब खा वापस आ गए तो यहाँ कि गैलरी लगी हुई है और ऊपर जो लिखा है वो लिखा है आपको तो दिखा सकें अगर ये देखें अठारह सौ तिरपन से लेके उन्नीस सौ सैतालीस तक सैतालीस से दो हजार एक है, है, दो की दो हजार से दो हजार इक्कीस की है तो सबसे पहले हम आएंगे अठारह से लेकर उन्नीस तक की हिस्ट्री देखेंगे आप अच्छा यहाँ भी सबसे पहले आती है उन्नीस सौ अठारह सौ तिरपन से उन्नीस सौ तक है ये ऊपर देखे आती है जीका गली आप देखो अगर आपको तस्वीर दिखा सके उसके बाद आती है दरियाल कैंप आता है ये मरी ये अभी तक ये बिल्डिंग इसी हालत में मौजूद है ये माल रोड की हालत देखे पॉइंट आ गया माल रोड आ गया जहाँ से अभी गुजर के आया अच्छा ये मरी हिल्स है आपको दिखा सके है और ये मरी विंटर में ये इसके अलावा लारनेस क्या लिखा हुआ है ये

शिफ्ट हो चुकी है थोड़ी सी फोटोग्राफी के बाद मौसम बड़ा खूबसूरत है शुक्र है धूप है साथ ठंड भी है तो नाइन डी मोशन राइड लोग इंजॉय कर रहे हैं अगर आपको दिखा सकें ये देखें ये देखें ये देखें लेकिन सर इसका भी आखना मजा होता है इंसान इस दुनिया में चला जाता है ये देखे। तो देखें जी एंजॉय और जब ये इंसान पहनता है यहाँ दुनिया में चले जाते हैं दोबाला तो होता जा रहा है क्योंकि मौसम ठंडा होता जा रहा है और का अगर आपको तो वो भी नाकबले दिलकश और नाकबले यकीन है ये देखें आप आजम क्या खूबसूरत व्यू आ रहा है अभी यहाँ पे जाकर बैठ गए पाकिस्तान इज माई यस क्या मतलब

और बहुत ही कूल और ख़ूबसूरत व्यू है इस वक्त यहाँ का और हमारे सामने ए पी एस मरी है और अगर हम आपको दिखाएँगे अभी इधर गिर्द ये देखें वाक हो रही है माल रोड पर तो अगर आपको यहाँ व्यू दिखाएँ नीचे का तो ये देखें यहाँ नीचे ये ए पी एस मरी है और ये सामने अगर आपको दिखा सकें तो ये वो ग्राउंड देख सकते हैं आप ये देखें तो काफ़ी खूबसूरत जगह ये देखें और जो व्यू इस टाइम लग रहा है कि शायद शाम के टाइम या हल्की फुल्की बूंदा बांदी है बारिश के हम जा रहे हैं ट्विंडी पॉइंट तो, तो यहाँ पे जो हार रोड से गाड़ियाँ जाती है वो बकी टाइप गाड़ियाँ जाती हैं मिनी बकी बनी होती हैं तो पर साइड हंड्रेड रुपीज रेंट है किराएम साहब पीछे वाली साइड बैठे हुए हैं

यहाँ से चेयर लिफ्ट बैठा जाता है खूबसूरत खुदकश नज़ारा है और यहाँ लोग लाइन अप होके लिफ्ट में बैठते हैं ये देखें सामने से अपनी बारी का इंतजार करते हैं टिकट ले कर फिर यहाँ से बैठा जाता है देखे, ये देखें आप खाली आ रहे हैं और सामने आप देखें सामने का भी सामने बुकिंग काफ़ी है तो मुझे तो चेयर लहट बैठने से डर लगता है तो अब मैं वापस यहाँ से ऊपर जाऊँगा और वापसी भी यहाँ से सीधा सीढ़ी पैंट आने के बाद यहाँ पे रश तकरीबन कम है क्योंकि लोग सब चेयर की तरफ जा रहे हैं तो अभी यहाँ जाएँगे लारी गड्डे पर वापस बारकों की तरफ तो पेंडी पॉइंट आने का इतना ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ लेकिन ये चेयर लेफ्ट फर्स्ट टाइम देख ली मैंने यहाँ वाली जो पटेराटा चेयर लेफ्ट है उसको तो हम कई बार गए एक बार तुम्हारा तो यादगार सफ़र है और रमज़ान वाला बहुत तो और हमारी ये देखें हम जिस गाड़ी पे बैठे हैं ये न्यू गाड़ी है और इन्होंने अभी आज से सर्विस लॉन्च की है रेगुलर इनका वन फिफ्टी टिकट था लेकिन आज के लिए इन्होंने तकरीबन थर्टी थ्री परसेंट डिस्काउंट है और वन हंड्रेड टिकट है तो कह रहे हैं कि ये आप सात से दस मिनट में पाँच से सात मिनट में नीचे पहुँच जाएंगे तो हम इनशाला पांच दिन बाद पहुंचे तो बार हम बारह को गाड़ी पर बैठेंगे